होम थिएटर आया हो, इसमें ऑडियो देखो किस प्रकार से आ रही है। ये बिल्कुल अजीब टाइप का फॉल्ट है, तो हम इसे किस प्रकार रिपेयर करेंगे आपको देखना है। अब ये हमने ऑन कर दिया है। ऑन करने के बाद हमने ये इसकी जो है, जो हमारे कार्ड की बीसीसी है वो निकाल दी है, और निकालने के बाद हमारी ऑडियो बिल्कुल ओके हो गई है। ये आपको दिखा दूं, ये हमारी ऑडियो बिल्कुल इस टाइप से ओके चल रही है। तो इसमें क्या है मैं आपको बता दूं, ये हमने लगाया कार्ड लगाने के बाद इसमें क्या करा कि इसमें जो हमारी ग्राउंड नहीं आ रही है, जिसकी ग्राउंड ना आने की वजह से जो हमारा ये कार्ड ऑन नहीं हो रहा। तो इसमें क्या है, हम इस वाले वायर पर ग्राउंड देंगे, और ग्राउंड देने के बाद ये बिल्कुल ओके हो जाएगी। जी अब हमने ग्राउंड जो दे दिया, ग्राउंड देने के बाद इसे ऑन करते हैं कि हमारे किस प्रकार से काम करते हैं। अब देखो आवाज़ हमारी बिल्कुल ओके हो गई है।